इस गाड़ी की वायरिंग कटी हुई है, तो इसको हम रिपेयर करते हैं। इसकी वजह से गाड़ी में बहुत सारी दिक्कत हो रही है, गाड़ी मिसिंग कर रही है और स्टार्टिंग लेट हो रही है, सीएनजी पे नहीं आ रही है गाड़ी ये। इसको देखते हैं हम क्या हो रहा है इसके अंदर, फिर बताते हैं सब।